राइडर इतना मैं कह रहा हूँ पैनिक हो गया, क्या हो गया उसको समझ नहीं, जैगुआर से रेस हो। कैसा लग रहा है यहाँ पे आके? भाई बढ़िया लगा, awesome bro। और भाई आप बढ़िया दिखा दे भाई, चलो अंडर वाटर चलो अंडर वाटर। ओके भाई, अंडर वाटर शूट हुई, चेक भी हो गया वाटर प्रूफ है या नहीं है। ऑसम भाई, बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है यहाँ पे आके, एक अलग ही एक्सपीरियंस मिल रहा है। वैसे हमारे साथ सुपर बाइक भी आई है 2-3, और मज़ा बहुत आ रहा है यार, बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है। अरे फ्रेंड्स, आप देख ही सकते हैं मैं पहुंच गया नेचुरल वैली। देखिए कितना बढ़िया है, आप देख ही सकते हैं व्यू, बहुत बढ़िया व्यू है, बहुत बढ़िया है ये वैली। ये हमारी बाइक यहाँ खड़ी है। अभी ब्रेकफास्ट का टाइम है, इसलिए सब राइडर्स अभी ब्रेकफास्ट कर रहे हैं। तो अब मैंने अभी अलग से वीडियो बनाने के लिए आ गया मैं, क्योंकि वहाँ से आके तुरंत जल्दी कर रहे थे कि अंदर जाओ सब, इसलिए टाइम नहीं मिला उस टाइम करने का। तो अब वही दिखा रहा हूँ आपको। कैसा है देखिए, यहाँ पे भी खड़ा है बाइक, सारी बाइक खड़ी है यहाँ पे भी। मगर भाई बहुत लंबा सफ़र था, थक गए, टायर्ड भी हो गया। बीच में मैंने अपने भाई को भी दे दिया चलाने के लिए, रिंकू भाई, इसे भी चलाने के लिए दिया। और देखिए यहाँ पे हार्ले क्या लुक है भाई। यहाँ पे ये भी है, और बाकी सब राइडिंग भी चल रही है सारी। डोमिनार वाले भी बंदे आए देखे, वही सब बस। और ये भी और यहाँ पे गार्डन भी है बहुत बढ़िया, देखिए।
यहाँ पे कुछ चल रहा है यहाँ पे लोगों का। यहाँ पे कोई शायद मैच चल रहा होगा, गोल्फ जो भी है। और कुछ नहीं यार, तो मेरा ये पहला व्लॉग है, तो आपको थोड़ा बहुत कैमरे में कुछ दिख रहा नहीं होगा कि कैसे कैसे बोलना है, तो हो नहीं पा रहा ढंग से व्लॉगिंग में, मैं ढंग से अभी बोल नहीं पा रहा, इसलिए आपको पता भी नहीं चल पाएगा। मेरा कॉन्फिडेंस लेवल भी थोड़ा वो है, तो और कैमरा शाई भी हूँ, तो इसलिए थोड़ा वैसा होगा वीडियो, उसके लिए सॉरी। बट धीरे धीरे करता हूँ, सब हो जाएगा धीरे धीरे हैंडल, आदत पड़ जाएगी इन सब की, वही सब बस। अब मैं जा रहा हूँ ब्रेकफास्ट करने, तो आपको स्विमिंग पूल भी दिखा देता हूँ एक बार। यही है, यहाँ पे जो आप सामने देख रहे हैं, यहाँ पे ब्रेकफास्ट हो रहा है। अभी तो यहाँ पे लाइन लगी, सारे राइडर्स आए हैं। ये यहाँ पे स्विमिंग पूल, अब यहाँ सबका हेलमेट रखे हैं, और ये मेरा वाला हेलमेट है भाई। गोप्रो यहाँ से इस पे से गिर गया था, ढंग से शायद लगाया नहीं था, इसलिए कुछ हो गया, गिर गया। और ठीक है, डिनर करने वो सॉरी ब्रेकफास्ट करने जा रहा हूँ, तो बाद में करता हूँ। ओके बाय। देखिए सबके सब कैसे मुझे ले रहे हैं। लगा लेगा ये? लगा लेगा? वीडियो में तो देखा तुम क्या लगाते हो, अंदर आ जाओगे? भाई कैसा लग रहा है यहाँ पे आके? भाई बढ़िया लगा, awesome bro। और भाई आप बढ़िया मजेदार एक नंबर। तो भाई दिखा दे। भाई चलो अंडर वाटर में चलो, अंडर वाटर चलो, अंडर वाटर। ओके भाई, अंडर वाटर शूट हुई, चेक भी हो गया वाटर प्रूफ है या नहीं है। ऑसम भाई, बहुत मजा आ रहा भाई, बहुत मजा। और भाइयों मजा आ रहा है बहुत। 1 2 3 कैसे लग रहा भाई यहाँ पे आके? भाई एक नंबर। भाई तुम भी बताओ। बढ़िया लग रहा भाई, मजा आ गया, मजा आ गया भाई। हाँ भी ये चिल्ला। नहीं। और भाइयों ये अब राइड ख़त्म हो गई है, जो एंजॉय करना था हो गया सब। सारे राइडर चले गए हैं, आप देख सकते हैं पूरा खाली हो गया है।
ये जगह पूरा खाली और हम भी अब जा रहे हैं। बहुत इंजॉय आया भाई, बहुत मज़ा आया आने में, मज़ा तो बहुत है। अब जाने की तैयारी कर रहा हूँ। सारे बंदे निकल ही गए हैं वैसे। और जिसके पास KTM है भाई, वो एक बार KTM की राइड करे। जो दिल्ली में बंदा है उसे तो पता होगा कि KTM की राइड चलती रहती है, अदर सिटी वाले को भी पता होगा। मगर मैं बोलना चाहता हूँ कि जो भी बंदे हैं KTM राइड के, यानी कि KTM में राइड करना चाहते हैं, वो जाए और KTM राइड करें। जिनके पास KTM है वो राइड करें, तो कहते हैं बहुत मज़ा आता है भाई, बहुत ज़्यादा मज़ा आता है। और यहाँ पे दोस्त बंदे सब इको फ्रेंडली भाई, ये सब कोई वो नहीं है, सही से भाई बात करते सब मज़ा भाई बहुत आता है। यहाँ पे ब्रेकफास्ट भी बढ़िया मिला था, स्विमिंग पूल में भाई बहुत मज़ा आया। और बढ़िया देखिए मेरी बाइक,